हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको एक ऐसी चाय के बारे में बताएंगे जो हमें ये विंटर का सीजन आ रहा है, आप लोग जानते ही हैं। हमें इस चाय का यूज अगर हम विंटर के सीजन में करते हैं, चाहे अडल्ट हो, चिल्ड्रेन हो, ओल्ड एज हो, कोई भी हो, अगर इस चाय का अपने यूज डेली डाइट चार्ट में शामिल करता है तो इससे ज़रूर उसको 100% तो नहीं कर सकते हैं, 95% ज़रूर इससे फ़ायदा मिलेगा हमारे शरीर में। तो ये इसमें कौन सी चाय है जो ये हमारा अदरक होता है, इसमें एंटी फंगल एंटी बैक्टीरिया गुण पाए जाते हैं जो हमारे शरीर यानी कि जो हमारा बलगम बनता है, म्यूकस बनता है। आपको बता दें, ये जो हमारा म्यूकस बनता है ये हमारे बॉडी जो एक्सेसिव मात्रा में म्यूकस बनाती है तो ये हमारे लंग्स को प्रोटेक्ट करता है। लेकिन अगर यदि बार बार बलगम बन रहा है तो हमारे लंग्स में स्वेलिंग आ जाती है। उसी को ठीक करने के लिए जो ये हम आपको चाय बता रहे हैं, डेली अपने डाइट प्लान में इस चाय को शामिल करेंगे तो आपको 95% इस चाय से फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा। इस चाय हम पहले एक प्याला यानी कप लेंगे, उसमें अदरक का जूस थोड़ा सा निकाल लेंगे, उसमें थोड़ा सा 2-4 बूंद नींबू नींबू का जूस डालेंगे, हल्दी डालेंगे, कुटी हुई कुटी हुई ये काली मिर्च डालेंगे, शहद डालेंगे, हल्दी डालेंगे, सबको मिक्स करेंगे और इसको मतलब इसमें थोड़ा सा गर्म पानी मिलाएंगे। यदि हम इसका सेवन अपने डेली डाइट चार्ट में करते हैं तो हमको 95% ये इसका रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेगा। यदि हम अडल्ट एज में डेली अपने डाइट प्लान में ये सब शामिल करते हैं तो ओल्ड एज में भी हमको इसका फ़ायदा मिलेगा। और अगर बहुत ज़्यादा कंडीशन क्रिटिकल है तो हमको डॉक्टर से जो है ट्रीटमेंट ज़रूर लेना चाहिए। अगर ये सीजनल है तो हमको 100% इस रेमेडी से हमको ये क्योर होगा हमारा डिजीज। इस रेमेडी से मतलब कि हमको सलाह ये येलोपैथ का सहारा नहीं लेना पड़ता है। और बार बार आप जानते हुए होंगे कि बार बार येलोपैथ खाने से हमारे शरीर में कुछ न कुछ साइड इफेक्ट नहीं लेंगे। और हम जिस चाय के बारे में बता रहे हैं आपको, ये चाय बिल्कुल नेचुरल है, इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं है। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।